तो फिर उस वक्त में देखा है पहले पार्ट में ये बहुत ढूंढ रहा है, अभी भी ढूंढ रहा है। ओए आया ठीक है, चलो ये सेकंड पार्ट है। आज हम कुछ पीछे देखो, ओ कुत्ता देखो, क्या है, बच्चा है रे चूतिया। चलो हम लोग तो पास में ही है और थे। ठीक है दोस्तों, मैं तो आदर्श ग्राउंड में आया, पर कोई दूर दूर तक कोई दिख रहा है, बहुत खाली एक जगह। चलो तुम अब पहले बार में देखा होगा बच्चों ने उसको कत्ल करने देखा था, कत्ल तो ही नहीं। और मेरा हाथ में तो ये कट गया, देख तो ब्लड